मुझे देखते ये लोग छुप गए हैं। ये देखें, ये मेल और वो फीमेल। हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब। गाइस सीन कुछ ऐसे है कि यूनिवर्सिटी बंद है, ऑफिस इतना कोई काम नहीं, तो मैं इस वक्त फ्री था। फिर मुझे फारिग बैठे बैठे याद आया कि मेरा तो एक यूट्यूब चैनल भी था जिसको मोनेटाइज़ कराने में मैं नाकाम हो चुका था। लेकिन फिर मुझे याद आया कि आज फिर से कोशिश करते हैं, नए सिरे से स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आप लोगों की भरपूर मदद चाहिए होगी, तो देखते हैं कैसा रहता है, अल्लाह खैर करेगा। बाकी सीन कुछ ऐसे है कि फुल डे बोर गुजरा है आज का। वीडियोस देख देख के यूट्यूब फेसबुक चला चला के थक गया था। फिर मैंने कहा चलें व्लॉग बना लेते हैं आज। तो चलते हैं इस व्लॉग में हमारे, और अब हम आपको विज़िट करवाते हैं आज अपने पैरट्स जो हमने रखे हुए हैं वो दिखाते हैं आपको। जी तो पैरट्स हमारे दूसरे घर में हैं, हम वहाँ आ चुके हैं, दिखाते हैं आपको। ज़रा कुछ इस घर की हालत पे मत जाइएगा कि यहाँ गंद बहुत है यहाँ पे, बस क्योंकि यहाँ पे मेरे इन तोतों का ही राज है। देखें इन्होंने क्या पिंजरे की हालत बना रखी, और मुझे देखते ये लोग छुप गए हैं। ये एक पेड़ और ये सेकंड वन। इनको खाना पानी डालते हैं और फिर देखते हैं। जी जनाब, पैरट्स को पानी सेब्स वगैरह हम डाल चुके हैं, और इस वक्त फिर वही फारिग हैं हम बिल्कुल। ये देखें, ये मेरा रूम है जो ऊपर आपको नज़र आ रहा है, उस घर में हम रहते हैं। ये तो सिर्फ़ और सिर्फ हमने, आप समझ लें, कबाड़े के लिए रखा हुआ है घर, और यहीं पे मेरे ये प्यारे प्यारे तोते इंजॉय करते हैं। इस वक्त शाम हो चुकी है, आपको पैरट सही से दिखाई नहीं देंगे। ये देखें, ये मेल और वो फीमेल। दूसरा पेड़ जो ऊपर बंद है, जो छुप चुके हैं घड़े के अंदर। आपको बताता चलूँ, नीचे वाला पेड़ इन्हीं के बच्चे हैं। ये जी हमने घर लॉक कर दिया, पैरट्स को बंद कराएं। तो गाइस आज के लिए इतना ही बहुत है मेरी तरफ से, क्योंकि ज़्यादा कुछ है नहीं मेरे पास आपको दिखाने के लिए, करने के लिए कोई काम भी नहीं है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में बहुत जल्द, और इस व्लॉग पे आप लोगों के रिएक्शन का इंतज़ार रहेगा। तो इसको शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा।